एक गांव में एक लालची किसान रहता था। उसके पास एक मुर्गी थी जो हर दिन अंडे देती थी। एक दिन किसान ने सोचा, आज मैं सारे अंडों का बड़ा ऑमलेट बनाकर खाऊंगा। किसान ने सारे अंडों का ऑमलेट बनाकर खा लिया, लेकिन उसका पेट फिर भी नहीं भरा। तभी एक कबूतर वहां उड़कर आ गया। किसान ने उसे पकड़ लिया। किसान बोला, अगर तुम अंडे दोगे तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। डर के मारे कबूतर ने कुछ अंडे दे दिए। किसान ने उनसे ऑमलेट रोल बना लिया। किसान ने जल्दी जल्दी सब खा लिया, लेकिन अचानक उसका पेट बहुत दर्द करने लगा। किसान जमीन पर बैठ गया और बोला, अब मैं कभी लालच नहीं करूंगा। कबूतर